छोटे बच्चों ये देखो मैंने भी टॉप अप कर लिया। आज से हम भी जहाज के अंदर नहीं उसके बाहर बैठेंगे। भाई फ्री फायर वालों को पता है कि पहले इस्तेमाल करो फिर विश्वास करो, ये फॉर्मूला यूज करना पड़ेगा। हर चीज के अंदर ट्राई आउट करने का ऑप्शन है। तुमको क्या लग रहा है मैंने इसको निकाल लिया? नहीं भाई, ये ट्राई आउट करने का ऑप्शन है। मस्त तरीके से यहाँ पे ट्राई आउट कर सकते हो। और ये जो पूरी टीम को उड़ा के एंड एनिमेशन होता है इसको भी ट्राई आउट कर सकते हैं। जो भी नई चीज आया करेगी अब से हम उसको मस्त ट्राई आउट किया करेंगे।